Hello everyone and welcome to another fun episode of Makeup Shack Up. Today we have with us professional makeup artist and hairstylist Shubham Saxena. And we are absolutely excited to know about his journey from making the brides lose weight to dolling them up on their big day. I mean, from being a Zumba instructor to a makeup artist, educator and influencer. That is a pretty interesting switch of professions indeed. So I, Prerna Tanwar, and my co-host Arjun Nanda are ready to have that gupshup with him about the makeup industry and beyond. How are you, Shubham? I'm really excited and it's my first time. So let's get started. Perfect. Sure. So Shubham, I want you to describe yourself in 5 words and the sentences should start with I am. You can only start the sentence with I am and then 5 sentences. I am entertaining, hardworking and enthusiastic. Okay. And fun-loving and caring. So I have a very simple question for you next. Yeah. What inspired you to be a makeup artist? My mom. So basically, she's into makeup industry. So basically, she's having her own salon. Chote scale pe, not that big as Instagram, wo fancy things nahi. So meko hamesha se inspiration tha yaar. Matlab, inspiration dekhta tha, dekh ke na interest aata hai. So basically, wahan se meko aaya thoda sa. Shock chada. So, we also know that you are a Zumba instructor also. Yes, so, it has been 6-7 years now. Wow. So, are you more of a makeup artist now or more of a Zumba instructor? I love both. Like, because of Zumba, I am here. I won't lie. Because Zumba gave me that platform, that fame, I can say, because of which I got clientage in makeup. So, yeah, I love both. Yeah. That's sure that in makeup, I earn 1,000 times better than Zumba, but still, it's equal for me. Like, so does being a Zumba instructor give you an edge over the makeup artist? I can say because when you start as a makeup artist, as a totally a beginner, it becomes very difficult for you. Mm-hmm. So, but in Zumba, I had a great platform. I have taught Leena Bhushan, I have taught Guneet Virthi, I have taught Gomit Chopra, like Zumba. Zumba basically, we all used to be in same gym and I used to be their instructor. Oh, wow. So, that was something aur mujhe fascinate hone laga yaar, you know, dekh ke. So, yes, Zumba mein already, you know, ki female following, matlab female zyada karti hai Zumba. So, usse meko edge mila definitely. And the day I posted that, you know, now I'm also a makeup artist. I had my 3 brides within a week. And starting mein toh, kisi ko kaam kya kuch bhi nahi milta. So, I was like, lucky ki yaar, matlab jo bhi hai. And my work was also there. So basically, जब मैंने start किया, मेरे को था मेहनत बहुत करनी है. ये नहीं कि बस आज मैं बन गया makeup artist, कल से काम आ जाएगा. तो yes, ये चीज़ मेरे को help करी Zumba ने. तो अभी कितना आप like do you still do Zumba professionally? Yes, I do, but not that much because मेरी classes होती हैं, bookings होती हैं. Because पहले मैं दिन की 4 classes लेता था. अब 1-2 ले लूँ, वो भी बहुत enough हो जाता है. मतलब time नहीं हो पाता. So I take 2-3 max classes in a week now. Okay. And earlier I used to take 4 classes in a day. In a day? Yes. Wow. 2 in morning, 2 in evening. I'm very energetic. What's the secret of your energy? We went through your comment section and every second comment was, from where do you get this energy? I don't know. सब एक्चुअली बहुत क्वेश्चन करते कहाँ से एनर्जी रहती है, कुछ खाते हो, कुछ पीते हो. मैं ऐसे में कुछ छोड़ता नहीं हूँ, उसमें दिए तो खाने को, बट एनर्जी है तो है. मतलब मैं बताता हूँ, बिफोर लॉकडाउन आई वाज अराउंड 70 एंड आफ्टर लॉकडाउन आई वाज 85. 15 किलो क्योंकि मैंने दबा के खाया है लॉकडाउन में. एंड वो था ना, बढ़ जाते वो कम करना बहुत मुश्किल हो जाता है. अब मुझे क्वेश्चन आता है कि सर जुम्बा इंस्ट्रक्टर हो आप, मोटे क्यों? मुझे बहुत ज्यादा आता है. सो मैं बताना चाहूंगा कि जब आप एक चीज को बहुत ज्यादा रेगुलर करते हो ना, तो वो यूज टू हो जाती है बॉडी. अब दिन में 3-4 क्लासेस ले रहा हूँ, मेरी बॉडी को इतना सा भी फर्क नहीं पड़ेगा अंटिल आई डू वेट ट्रेनिंग और ऑल. बट उसमें मेरे को बहुत आलस आता है, उससे नहीं होता. मैं उससे नहीं होता उस वजह से. हाँ, यू मेरी बॉडी यूज्ड टू हो गई, तो मैं फिर पतला हो ही नहीं पा रहा. यू वुड रादर लिफ्ट योर ब्रशेस देन एग्जैक्टली. देन मैं वेडिंग में जाता हूँ, ब्राइड का मेकअप करता हूँ, वो 10 वेटर लगा देती है ब्राइड का. मैं कैसे मना करूँ भाई, आई एम 40, मैं हो जाता हूँ, मोटा हो गया तो हो गया. बट स्टिल मैं जब 70 का था या 85 का आ जाऊँ, 85 नहीं मतलब एनर्जी सेम. मतलब इफ यू अटेंड माय क्लास, इट्स लाइक कोई कह नहीं सकता अरे मोटा या जो, मतलब एनर्जी स्टिल सेम. एंड डू यू कैरी द सेम एनर्जी इन योर मेकअप आल्सो? ऑलवेज. बस ब्राइट गाना है तो जाते, कल भी मैंने ब्राइट किया, गाने चलाओ यार.
मैं डांस करते हुए वो भी इंजॉय करती बिकॉज़ वो ऑलरेडी इतनी नर्वस होती है, इतनी टेंस्ड होती है, 100 चीजें उनके दिमाग में होती है, फर्स्ट टाइम वेडिंग हो रही है, तो मैं तो उनको रिलैक्स करके बिल्कुल चलती हूं। अगर आपको इन दोनों में से कोई चीज गिव अप करनी हो तो कौन सी करोगे? ज़ुम्बा मेकअप में से मतलब परमानेंटली आपको एक चीज गिव अप करनी है, लाइक अगर देखो किसी किसी फादर के दो बच्चे हैं तो वो एक को नहीं छोड़ सकता ऑब्वियसली। नहीं हम कह रहे हैं छोड़ना पड़ेगा, नहीं नहीं मैं नहीं छोड़ना पड़ेगा। सी अगर हम प्रैक्टिकली बात करें फ्यूचर, ऑब्वियसली मैं 40-50 की उम्र में ज़ुम्बा तो नहीं कराऊंगा ऑब्वियसली। वहां जिम में भी ना फ्रेश टैलेंट चाहिए होता है, आप करा सकते हैं दैट अंडरस्टैंड, बट जिम में भी ना यंग क्राउड आता है, वो एक यू आर गेटिंग माय पॉइंट। तो यस डेफिनेटली मेकअप, बिकॉज़ मेकअप में जितने आप सीनियर होते जाते हो उतना और आपका नाम बनता जाता है। तो यस मैं तब ये बस क्वेश्चन के लिए मैं आंसर कर रहा हूं, ऐसे कभी नहीं करूंगा। सो लाइक जिम में भी ज़ुम्बा में लड़कियां होती हैं फीमेल, ये तो मेकअप में तो कन्हैया कन्हैया कहते हैं। No, I'm not. Now we know. Con him. Okay, so you just told me ki aapko log bolte hain ki like aap khate ho but fir bhi you have a lot of weight and you do Zumba and still you. So like, and then you are a makeup artist also. Yes. Theek hai, so both of the things have been considered linked with like female dominant work. To aapko like, has there any moment like where you got some comment from someone and it like broke you down maybe emotionally or mentally? So let me tell you before, basically मैं अपनी journey भी इसके साथ बताना चाहूँगा। मेरे को makeup में ना 9th-10th class से बहुत interest था। Okay. एक बार मेरी मम्मी किसी salon से ready होके आई थी, मेरे को बहुत शौक था, मुझे नहीं पता glitter कैसे लगाते हैं, वो ना matte eyes करा के, तो मुझे ये भी नहीं पता matte eyes क्या होते, बस interest था। मैंने कहा मम्मी इधर आओ मैं ना कुछ करना चाहूंगा। मैंने glitter में ऐसे उंगली पानी लिया क्यों किया और उनकी पूरी आंखों पे लगा, उनका पूरा मुंह ग्लिटर ग्लिटर हो गया और फंग बारात में जाना था एंड पूरी रात वो अपना ग्लिटर ही पोछती रही क्योंकि इंटरेस्ट था। बट एंड शी वाज लाइक, एंड वन मोर थिंग, मैं ना बहुत इंटेलिजेंट था, मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा, मैंने स्कूल टॉप किया 12th में, कॉलेज में भी अराउंड 80-85 मेरी, मतलब कॉलेज में इतना आ जाए बहुत होता है। तो माय मॉम वाज लाइक कि ये पढ़ने में बहुत अच्छा है एंड मेरा भाई सीए कर रहा है, मेरी सिस्टर भी सीनियर मैनेजर है, तो शी वाज लाइक कि एक तो होता है ना कि लड़के नहीं करते इस इंडस्ट्री में, लड़के नहीं करते, शी वाज लाइक किया जाता होता ना बिल्कुल नीला पढ़ाई में, चल मेकअप में घुस जा। तो मैंने 12th की, देन ग्रेजुएशन की मैंने रेगुलर डीयू से, देन उसके बाद मैं मलेशिया गया 3 साल के लिए गया, बट मैं एक हफ्ते में भाग आया वहां से बिकॉज ऑफ सम एक्स वाई जेड रीजन, मैं भाग आया। देन एमबीए में एडमिशन लिया, वो भी नहीं करा मैंने। फिर मैं सीएस में एडमिशन लिया, वो कोचिंग होती है ना पटेल नगर में जाता था, तो वहां वो सिखा रहे हैं टैक्स और मेरे दिमाग में ज़ुम्बा चल रहा है। तो 2 महीने बाद एक दिन मैं आके मम्मी के सामने रो पड़ा कि भाई मुझसे नहीं हो पाएगा, या तो मेरे को मेकअप आर्टिस्ट बना दो या मैं कुछ नहीं, तो शी वाज लाइक कर ले क्योंकि कोई ऑप्शन नहीं बचा। एंड टुडे शी इज दी मोस्ट प्राउड कि हाँ, अब उन्हें लगता है काश मैं तब सुन लेती तो आज मैं किसी और लेवल पर होता। तो वही है, मम्मी कहती है हर चीज का एक टाइम होता है, राइट टाइम होता है, तो इस वजह से फिर मैं मेकअप में आया। मजाक बनाएंगे लोग, बट टचवुड आज तक ऐसा नहीं हुआ कि मतलब होता है ना, मुझे भी लगता था यार कमेंट आएंगे, लड़का है तो पहले डांस लड़की मतलब लड़कियों के वाले काम में अब मेकअप में घुस गया, बट कभी ऐसा टचवुड नहीं हुआ कि किसने कमेंट किया। एक दो सी तो होते ही है देखो हर जगह, उनको मैं सीधा ब्लॉक कर देता हूं, है ना, बट मेरे को कभी नहीं हुआ, मतलब फ्रेंड्स फैमिली हर जगह से सपोर्ट मिला बहुत ज्यादा। तो इंस्टाग्राम पे कभी रैंडम लोगों ने कमेंट किए हो तो मतलब कोई करता है तो आप डिलीट करते हो या ब्लॉक कर देते हो, क्या करते हो? रिस्ट्रिक्ट करके ब्लॉक कर देते हैं, तभी हमको कोई मिला नहीं। नेगेटिव होते हैं बट मेरे को नेगेटिव नहीं आते क्योंकि मैं ऐसा कुछ काम ही नहीं करता राइट कि कुछ वो हो, पॉजिटिव एनर्जी हो, क्या किसी का वीडियो। मैं ना एक तो ना फेक नहीं करता, मैं जैसे आपसे बात करूं ऐसी मैं इंस्टाग्राम पे वीडियो बना के डालता हूं, मुझे उस दिन एडिटिंग पे डालनी थी तो मैंने कि ये सारे मेकअप आर्टिस्ट कर क्या रहे हैं, सिर्फ पेरिस फिल्टर एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं, पागल बना रहे लोगों को, तो मेरे मन में आया मैंने बोल दिया, तो मैं ऐसा ही हूं, मतलब वो तो आपके लिए फेमस भी है। सो आज मैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं जिससे बहुत सारे लोग अग्री भी करेंगे एंड डेफिनेटली कुछ लोग ऑफेंड भी हो जाएंगे, एंड दैट इज मेकअप एडिटिंग। देर आर सो मेनी मेकअप आर्टिस्ट जो अपनी आर्टिस्ट्री से ज्यादा एडिटिंग पर फोकस करते हैं, पेरिस फिल्टर एंड दुनिया भर के एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज करते हैं। कुछ लोग होते हैं एक्चुअल में होते कुछ और है, इंस्टाग्राम पर बिल्कुल अलग दिखाते हैं। मेरा ऐसा नहीं है, मैं मूड ऑफ भी होता है ना, मैं तो गाना रोता हुआ डाल देता हूँ, मतलब मैं ऐसा ही हूँ। एंड पीपल नो मी। ब्यूटी इंडस्ट्री में टोटल कितने इयर्स हो गए अभी आपको? मेरे को 4 इयर्स हो गए, अब 4th मेरा चल रहा है।
2020 से मैं कर रहा हूं तो 2020 इन 4 इयर्स आपसे क्वेश्चन पूछूंगा मैं. हां आपके हिसाब से व्हाट इज ब्यूटी? ब्यूटी इज एनहांसिंग समवन, मेकिंग देम फील गुड विद इन, लाइक कॉन्फिडेंस आना चाहिए. ये नहीं कि सिर्फ मेकअप कर दिया सुंदर, उनको अंदर से अच्छा फील होना चाहिए. दैट्स इट. That's it. ये नहीं कि आजकल गोरा कर दो गोरा, ऐसा कुछ नहीं है. उनको अंदर से फील होना चाहिए. दैट इज व्हाट आई फील ब्यूटी इज. यस. सो आपको एज अ मेल आर्टिस्ट इन द इंडस्ट्री, आपको लगता है कि लाइक क्या एडवांटेजेस हैं या क्या डिसएडवांटेजेस हैं ओवर फीमेल्स? सो यू नो इट्स अ फीमेल ओरिएंटेड इंडस्ट्री, पर मेरे को ये है कि लड़के बड़े कम हैं. अब आप हमेशा देखो, आप बीइंग अ गर्ल, आप कभी मेहंदी लगवाने जाओ तो यू विल प्रेफर अ मेल कि एक लड़का मेहंदी लगाए, सफाई होती है, ऐसा है माइंडसेट कुछ. मेरी मम्मी भी जाती है कि लड़के से लगवाने, तो मेरे को लगता है ये चीज एडवांटेज मिलेगी. ऐसा क्यों है? लाइक मुझे मतलब लोगों को ऐसा लगता है कि सफाई ज्यादा है लड़कों के हाथ में. मैं नहीं कह रहा, ऐसा लोग कहते हैं. मतलब मेरी मम्मी जाती है मेहंदी लगवाने, बहन जाती है, तो दे प्रेफर कि मेल लगाए. होगा कुछ रीजन तो मेरे को यार चलो कर लेते हैं. तो मेरे को लगता है कि गर्ल्स को भी होता है कि यार हमारा आर्टिस्ट आ रहा है, लड़का आर्टिस्ट आ रहा है, कुछ होता है. और कुछ होती है कि नहीं हम लड़की से ही करवाएंगे. ये दोनों तरह के लोग होते हैं कि नहीं लड़के से नहीं करवाना. मेरे को कॉल आता है कि आपकी कोई फीमेल आर्टिस्ट है, तो मैं कहता हूँ नहीं है, मैं ही करूंगा. तो उन्हें थोड़ा होता है. तो लाइक वो एक डिसएडवांटेज है कि कभी कभी कोई कभी कभी अनकंफर्टेबल फील करते हैं. बट मैं आई ऑलवेज प्रेफर कि मैं एक फीमेल अपने साथ लेकर जाऊँ टू मेक हर कंफर्टेबल. बट अब एडवांटेजेस देखिए अलग से इन चीजों के अलावा. लड़कों को कुछ अलग एडवांटेज है. एट दिन उन्हें काम से मतलब है, तो जिसका काम अच्छा होगा दे विल बुक देम. सो लाइक मेल फीमेल टॉपिक चल रहा है बहुत, और भी लाइक बडिंग आर्टिस्ट हैं इन द इंडस्ट्री, मेल आर्टिस्ट, वी हैव सीन देम यूजिंग मेकअप ऑफ देमसेल्व्स. लाइक हाउ डू आर यू कंफर्टेबल यूजिंग मेकअप ऑन योरसेल्फ? लाइक ओके, फर्स्ट थिंग आई एम हैविंग एक्सट्रीमली ऑयली स्किन. इतना सा भी कुछ लगाता हूं ना, मेरे को बहुत लगता है. एंड मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ मेकअप में, मेरे को नहीं पसंद. मैं ये नहीं कहूंगा जो लड़के लगा रहे हैं वो गलत है, बट मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ, नॉट इन टर्म्स ऑफ स्किन, बट मुझे नहीं पसंद. तो आपने सीधा किसी एकेडमी में सीखा या आपने अपनी मदर से? मॉम यार एक्चुअली मॉम जो कर रही थी वो अपने टाइम से कर रही, तो उनको फ्रेश नॉलेज नहीं थी. ऑब्वियसली बात है वो क्रायलन और उस टाइम के उनमें था. तो आई लर्न फ्रॉम गोमेज चोपड़ा. ओके. Yes, तो वहीं से. अब वो भी जिम में आते थे तो जिम में ही मिले हम लोग, फ्रेंडशिप हुई, तो वहीं उनका कोर्स स्टार्ट हुआ. आई वाज लाइक यार अब करना चाहिए. मनी पैशन या फेम? मनी पैशन या फेम? मनी. मनी. मेरे को हमेशा से कमाने का शौक था. कमाने का शौक और फेम भी. मुझे मुझे फेम तो चाहिए. कितना ऑनेस्ट चांस? अगर आप पे 1 करोड़ फॉलोअर्स हैं और आप पे 10 रुपए नहीं है तो उसका कोई बेनिफिट नहीं है. तो मनी. इन तीनों को ऑर्डर में करना हो तो कैसे करोगे आप? First is money, money, fame, passion. Money, passion, fame. हाँ. किस order में रखोगे? Priority wise. Money, fame, passion. Money, fame, passion. क्योंकि money मैं passion से ही कमाऊंगा ना, तो वो ऐसे कोई order नहीं है. डांस का मुझे हमेशा से शौक था. मतलब स्कूल में कोई परफॉर्मेंस तो शुभम सबसे आगे होता था. सेंट्रल ही. तो वो भी पैशन था. और मेकअप का इंटरेस्ट मम्मी की वजह से पैशन मतलब आ गया इंटरेस्ट. तो यस. आपने जब एक बात करी थी कि वो जब स्टूडियो वगैरह प्रैक्टिस वगैरह कर रहे थे कि अब डार्क थे तो प्रेफरेंस मिलती थी प्रैक्टिस करने के लिए. हाँ. समझ नहीं आया ये चीज क्या था? नहीं नहीं मतलब एक्चुअली क्या होता है, टू बी वेरी फ्रैंक, जो ये मॉडल्स पे मेकअप करते हैं दे आर वेरी फेयर. उनपे ना एक्चुअल में नहीं सीख पाते हम लोग. जो थोड़ी प्रॉब्लमैटिक स्किन होती है थोड़ी, उस पे ज्यादा सीख पाते. तो मेरा कॉम्प्लेक्शन डार्क था तो यस, ये उनको मतलब मैं अच्छा कैनवस बनूंगा. यस ये ओके. आई हैव अ टेक्निकल क्वेश्चन. हमारे जैसे डार्क स्पॉट्स होते हैं या डार्क सर्कल्स होते हैं, सो व्हिच कंसीलर शेड वुड लाइक यू यूज टू कंसील देम? लाइक डार्कर शेड, लाइटर शेड. सो आई हैव टू ऑप्शंस, आइदर टू गो फॉर अ करेक्टर व्हिच इज आल्सो अ कंसीलर. या सो आइदर ऑरेंज और अ 2 to 3 शेड्स डार्कर कंसीलर देन हर स्किन टोन और द प्रॉब्लमैटिक एरिया. ओके, बट सिंस द स्पॉट इज ऑलरेडी डार्क, व्हाई डू वी गो फॉर अ डार्क कलर कंसीलर ओनली टू? सही बताऊं? हाँ. इसका कॉन्सेप्ट मुझे भी आज तक समझ नहीं आया, बट दिस वर्क्स. ये एक्चुअली मैंने भी पूछा था किससे, बट मुझे भी आज तक आंसर नहीं मिला. मेरे को कोई वो नहीं है इसमें
कि वो कर देता है तो इसलिए हम करते हैं. ऑरेंज तो वी नो इट इज अ करेक्टिव कैंसलर, बट डार्क मुझे भी आज तक समझ नहीं आया. मैं अपने बच्चों को बताऊं कि बस करो, तुम्हें काम से मतलब है ना, वो एग्जैक्ट रीजन मुझे भी नहीं समझ आया. इफ यू नो प्लीज लेट मी नो ताकि आगे मैं बता सकूं. आई विल टेल यू आफ्टर द डन डन रिकॉर्डिंग. अच्छा मैं पूछता हूं आपसे, अगर इंडस्ट्री में आपको अगर अपना सुन ले एक्स वाई जेड रीजन हो कोई भी आपको, लेकिन मेकअप करवाना है खुद का, ठीक है, आप किससे करवाओगे और किससे नहीं करवाओगे? किससे करवाऊंगा और किससे नहीं करवाओगे? यार ये तो गलत बात हो गई. किससे यार ये क्वेश्चन, कैन वी स्किप दिस? नो नो वी हैवंट स्किप दिस. सबसे हमने पूछा है, सबसे हमने सबसे आंसर निकलवाया है. यार ये थोड़ा वो हो जाएगा, किससे करवाऊंगा? आई विल गो विद अंश. अंश मेकअप बाय अंश. मेकअप बाय अंश, वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइन. किससे नहीं करवाऊंगा? यार ये बहुत सारे हैं पर एक ही है. नहीं नहीं ऐसा कोई भी नहीं है. कोई तो होगा? नहीं कोई भी नहीं, क्योंकि मेरे जो सपोज कुछ आर्टिस्ट हैं जिनका मुझे नहीं काम पसंद, तो वो मेरे को ऑब्वियसली वो चीज करेंगे ही नहीं, जैसे हेवी आई मेकअप हेवी वो सब ऑब्वियसली. तो ऐसा कोई नहीं है, ऐसा कोई नहीं है, बिकॉज मेरे पे बहुत मिनिमल ही जाएगा ऑब्वियसली. रेड लिप्स और आईज तो करेगा नहीं, बट कोई फिर भी लाइक सम कि आपको आप उनके चेयर पे आपको जाने मतलब आप बैठना ही नहीं चाहोगे. यार किसका नाम किसका नाम लो, इतने सारे हैं. नहीं एक्चुअली कोई है ही नहीं, सबका अपना स्टाइल होता है एंड आई रिस्पेक्ट देयर स्टाइल. तो ओके, हु इज योर आइडल इन द मेकअप इंडस्ट्री? हु इज माय आइडल? इट कुड बी फ्रॉम इंडिया, इट कुड बी फ्रॉम इंटरनेशनल लेवल, लाइक हूएवर, लाइक समवन हु यू रियली अडोर, समवनस वर्क लाइक जो आपको इंस्पायर करता है किसी का. द वन आई लर्न फ्रॉम गोमेश चोपड़ा. गोमेश चोपड़ा, यस, बिकॉज़ ही इज माय फर्स्ट मेंटर. फर्स्ट मेंटर, या ठीक है, आफ्टर माय मॉम. कभी गलती करी? हमारे तो सेगमेंट होता है ऊप साइड डेट अगेन, तो इसमें यही बताना होता है आपको, कभी मेकअप करते हुए कोई गलती हुई हो आप? बहुत होती है. जो आपको मतलब फनी भी लगा हो या फिर थोड़ा ड्रामेटिक भी हो गया हो किसी के साथ, कोई ऐसा इंसिडेंट बताओ. कुछ ऐसा हुआ हो कि आप क्लास दे रहे हो और मतलब लोगों के बीच में कोई मिस्टेक हो गई, आपको पता? क्लास में कभी नहीं हुई. ओके, ब्राइड्स करते हो जाती हैं गलतियां कभी कभी, लिप्स यहाँ से ऊपर हो जाते हैं, वो बाद में हम करेक्ट कर देते हैं, बट वो हमें ही पता होते हैं, वो सामने वाले को नहीं पता चलने देते. एंड मेरा एक रूल है, मैं प्रेफर अगर ब्राइड नॉर्मल, अगर बहुत ब्राइड चिक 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 वाली है तो मैं मिरर सामने रख देता हूँ कि भाई देखते रहो, अगर नहीं है तो मैं मिरर रखता ही नहीं सामने, मैं लास्ट में उन्हें धप्पा करता हूँ, लो देखो, बिकॉज वो पूरे टाइम देखेगी ना वो बोलेंगे, बिकॉज कुछ ब्राइड्स होती है दे ट्रस्ट द प्रोसेस, बट कुछ होते हैं वो ट्रस्ट ही नहीं करते, व्हाइट कर दिया ये कर दिया, भाई टाइम लगता है. डू यू फील सोशल मीडिया इस चीज को बहुत इम्पैक्ट कर रहा है कि मतलब वो 50-100 आर्टिस्ट को फॉलो करके वो सबके अलग अलग रील्स देख के उनको लगता है कि लाइक हमको ज्यादा नॉलेज है क्या, पैसे क्यों कर रहे हो? कुछ ओवर स्मार्ट लोग होते हैं, ओवर डॉक्टर के पास जाके बोलते हैं ना नहीं हमें यही बीमारी है. हाँ. कुछ तो ब्राइड्स हमसे, अब जैसे आई ऑलवेज अप्लाई स्किन टोन का फाउंडेशन, गोरा नहीं किया, गोरा नहीं, भाई रुको तो सही, मतलब उनको नॉलेज, वो जैसे किसी आर्टिस्ट का वो तो इतना वाइट करते हैं तो उनके वो माइंड सेट होता है, बट कर मैं भी सकता हूँ गोरा, बट उसका एक प्रोसेस होता है, ये नहीं सीधा गोरा व्हाइट फाउंडेशन लगा दिया, तो उन्हें वो थोड़े होते हैं. अभी भी ऑब्सेशन है क्या लोगों में गोरे दिखने के? उससे है कुछ आर्टिस्ट भी ऐसे जो दबा के गोरा कर रहे हैं, बस नाम नहीं ले सकते. मेरे को गोरा होने का कोई शौक नहीं है. हाँ स्टार्टिंग में मुझे बहुत होता था, मैं बताना चाहूंगा कि जो मतलब आप कभी उनके बिना काम नहीं कर सकते. मॉइस्चराइजर लाइक द ब्रांड्स आल्सो लाइक एम्ब्रोइलीज, आई लव इट, ठीक है. देन I love NARS foundations, okay. Tarte concealers, and NARS blushes, and Dior highlighters. I really like that. Use मैं खुद पे कुछ नहीं करता. But I still like. You like using yeah. it. Vanity में होती होती आपके? होती होती हैं. अच्छा. ऐसे कौन से clients जो आपको पसंद ही नहीं है बिल्कुल? किस type के clients होते हो? ऐसे कौन से clients होते हैं जो आपको काम करना ही नहीं पसंद के लिए? जो बहुत बोलते हैं. Those who don't trust the process. And हमेशा देखना ब्राइड हमेशा वो अच्छी लगती है जो ना हमेशा चुपचाप बैठ के कराएगी. जो ज्यादा ज्यादा बोलते रहते हैं ना वो मेरे को ऐसा लगता है कभी अच्छे नहीं लगते क्योंकि वो उनके अकॉर्डिंग वो काम करवाते हैं, वो हमारे अकॉर्डिंग नहीं होता. फिर वो कहते हैं हमें पसंद नहीं आया, तो भाई आपने अपने अकॉर्डिंग करा, आपने हमको करने ही नहीं दिया. एंड
ये चीज ना सोशल मीडिया पे नहीं आती, ये चीज होती है हर आर्टिस्ट के साथ होती है, ये नहीं आपका नाम हो गया तो बस हर ब्राइड आपके जैसा आप करो, नहीं ऐसा नहीं होता, हर आर्टिस्ट के साथ होता है कि वो ड्रामे होते हैं लेकिन वो ड्रामे उस रूम तक ही रहते हैं, इंस्टा पर बस वो हाय ये वाली वीडियोस आती है। आपको मेकअप एजुकेटर बनना है या फिर लाइक व्हाट वुड यू रादर चूज, कि आपको ब्राइडल मेकअप करने हैं या मेकअप एजुकेटर बनना? मेरे को दोनों में इंटरेस्ट है बिकॉज़ अर्निंग दोनों में दबा कर मनी, एवरीथिंग कम्स डाउन टू मनी, पैसा पैसा, यार एट द एंड वी आर हियर फॉर मनी ऑब्वियसली, राइट? तो दोनों में मेरे को बहुत इंटरेस्ट है सिखाने में, इफ यू हैव सीन माय छोटी छोटी वीडियोस मुझे अच्छा लगता है, एंड पीपल से कि आप एक मिनट में ना ऐसा लगता है बहुत सारी चीज एक्सप्लेन बहुत अच्छा करते हो। सो वुड यू फॉर मनी मार्केट अ प्रोडक्ट इवन इफ यू डोंट लाइक इट? नो आई नेवर डू, आई प्रमोट अ लॉट ऑफ ब्रांड्स, बट बहुत ऐसे होते हैं जो पहले मैं यूज करता हूँ ऑन माय मॉम ऑन माय स्टाफ एंड देन आई प्रमोट देम, और बहुत ऐसे होते हैं दे ऑफर अ गुड अमाउंट कि आप बस कर दो, I don't. तो वहाँ पे money takes a backseat. हाँ, वहाँ पर. यार, because किसी की health या किसी के साथ मैं toll नहीं कर सकता. अभी मैंने एक serum use किया था, नाम नहीं लूँगा. And मैंने लगाया सुबह, it was very bumpy पूरा face. मैं उठा के फेंका वो. और मैंने clear बोल दिया कि आप अपना refund ले लो, because वो payment भी कर चुके थे मेरे को. कि आप use करके हमें पता है आपको अच्छा लगेगा. तो अब refund ले लो. फिर उन्होंने दूसरे products भेजे, but I didn't work. कौन सा brand था? नहीं, वो छोड़ो. मुझे cleverly पूछूंगा, बताओ. Which is your favorite Indian brand makeup? Indian brand in terms of makeup or skincare? Makeup products. If like someone wants to build their vanity and Forever 52, but I don't think it's Indian. Dubai ka brand. Dubai brand. But still, abhi thoda indie grown ho raha hai because Indian market hai. Prosh is a good brand. Earlier it was Plume. But they don't have a lot of makeup products. They are going into, matlab, a lot of, they are launching a lot of new products also. Hum pe pehle tester aa jaate hain. Okay. So they are good. They are good. Earlier they started with only brushes. Okay. But now they are moving into this category. So aap classes bhi sikhate ho kaafi logon ko. Haan. Okay, na? Haan. So what is one of the most common mistakes that makeup artists do? Yeah, aap students ko basically, main abhi tak unko sikhata tha jo already makeup artist hain. I have taught students of a lot of big academies. दो दिन की क्लास होती है कि जो वो उनको डाउट्स आते हैं ना वो मेरे पे आके वो क्लियर करते हैं. तो मोस्टली लोग का ग्रे बेस का बहुत प्रॉब्लम होता है बिकॉज वही ना वाइट वाइट सबकी डिमांड, तो लोग वाइट ही लगा दो, तो ये बहुत क्वेश्चन आता है कि सर ग्रे हो जाता है, डल हो जाता है. ऑब्वियसली आप टेक्निक नहीं सही तो वो डल और ग्रे ही होगा. तो वो चीज़ इज द मोस्ट कॉमन जो मोस्ट आर्टिस्ट के पास करते हैं, मतलब ये गलती. अभी आपकी रील बहुत फेमस हुई थी जब ने रिसेंटली कल परसों डाली. हाँ, परसों डाली. मेरे क्वेश्चन बनाने के बाद ही मिला, ये तो पूछना पड़ेगा. तो रील ये था कि आपने बोला कि कुछ लोग एडिटिंग करते हैं मेकअप के ऊपर, एडिटिंग करके फोटोज डालते हैं. हाँ हाँ, उसके बारे में क्या बताओगे आप? वो तो एडिट कर देते हैं, उनको काम मिल जाता है, लेकिन वो उन कुछ ब्राइड्स आके उनकी जब हमें फोटो दिखाते हैं उन्हें एक्सप्लेन करना बहुत मुश्किल हो जाता है कि ये फिल्टर है, सी ये ब्लर हो रही है पिक्चर, शीशे जैसा चमक रहा है, ऐसा नहीं होता. तो वो चीज मुझे बहुत, यार वो डाल रहे हैं उनका काम है, दैट इज गुड फॉर देम, बट वो हम पे हावी हो जाता है आके कि इस तरह करके दिखाओ. हम किस तरह कर देंगे वो, अब शीशे में तो फिल्टर नहीं लगा देंगे ना जब वो ब्राइड देख रही है, ये चीज होती है. यू नेवर यूज पेरिस फिल्टर? नो, आई नेवर यूज. इन माई स्टार्टिंग डेज करता था मैं, बिकॉज मेरे पे ना वो था सैमसंग का फोन था, उसमें मेकअप ही नहीं अच्छा था, तो मुझे तो करने से आ जाए, बट धीरे धीरे जब मुझे रियलाइज हुआ आई स्विच्ड इनटू आईफोन, देन कि यार एक्चुअल में ज्यादा अच्छा लग रहा है. एक तो आप जब ब्लर कर देते हो एंड जब अपलोड करते हो वो और क्वालिटी गिर जाती है, तो वो मजा ही नहीं आता मेकअप का. दिस इज वॉट आई फील. आपको ऐसा लगता है कि जो मेकअप इन्फ्लुएंसर्स है या फिर जो ब्यूटी इन्फ्लुएंसर्स है कहीं ना कहीं मार्केट खराब कर रहे हैं जो चक्कर में? कुछ, अब जैसे मैंने बताया कुछ प्रोडक्ट्स मुझे बिल्कुल नहीं पसंद है, और वो ऐसे प्रमोट करते हैं जैसे वो मतलब दुनिया का बेस्ट ब्रांड है वो, तब मुझे लगता है यार, क्योंकि इन्फ्लुएंसर के लोग आपको ट्रस्ट कर रहे हैं ना, तो वहां मुझे लगता है कि ये चीज गलत है. आपकी उस पे क्या पॉइंट ऑफ व्यूज है? जो मेकअप इन्फ्लुएंसर्स हैं सिर्फ, हाँ. वो क्लाइंट्स का काम नहीं कर रहे, बट वो दिन रात दे आर टीचिंग मेकअप, दे आर टॉकिंग अबाउट मेकअप, एंड देन देयर आर प्रोफेशनल आर्टिस्ट हु हैव लर्नड, हु हैव बीन यू नो लर्निंग इट ऑन क्लाइंट्स, जो क्योंकि अपने फेस पे मेकअप करना रोज रोज एक अलग आर्ट है. देयर आर लॉट ऑफ आर्टिस्ट जो खुद पे बहुत अच्छा करते हैं, सामने तो क्या ही करते हैं, मतलब आई हैव सीन देयर वर्क सामने से, खुद तो बहुत सुंदर करते हैं, बट दे शुड प्रैक्टिस ऑन अदर फेसेस. अब जब मैं बताना चाहूंगा जो नए आर्टिस्ट हैं, जब मैंने स्टार्ट किया था तो मुझे नहीं पता था कि आज डालती 3 ब्राइड आ जाएगी. आई हैड अ ओपिनियन कि मैं मॉडल्स पे खर्चा नहीं करूंगा,
क्योंकि मॉडल्स की ऑलरेडी इतनी सुंदर, मैंने सोचता कि मैं अपने फ्रेंड्स, अपनी कजिन, इवन मैं अपनी मेड, जो अपनी सोसाइटी की मेड होती है, उन पर प्रैक्टिस, उनकी बहुत रफ स्किन, वो कोई थ्रेडिंग नहीं, कोई फेशियल, कुछ ब्लीच नहीं करती, उन पे जो कर गया ना वो फिर किसी पे भी कर जाएगा। तो आई यूज टू पे देम 50 रुपए दूंगा, आ जाओ, बिकॉज वो सबसे ज्यादा पीएम से ज्यादा बिजी होती है, उन्हें पूरे दिन काम करना होता है, तो 50 रुपए लालच दे देखे, तो उससे मेरा हाथ ज्यादा खोला था, बिकॉज वो डार्क और टैन और बहुत ज्यादा उनकी खराब स्किन होती है, क्लीन फेयर स्किन पे तो आप करोगे तो कर ही लोगे, तो वो चीज होती है। अकेडमीज में मोस्टली मॉडल्स पे सिखाया जाता है, बट जब बच्चे ओरिजिनल रियलिटी में जाते हैं उनको वो स्किन मिलती ही नहीं है कभी भी, तो ये चीज होती तो है। तो आप अपने स्टूडेंट्स के लिए किस तरह के मॉडल? अब मेरा जैसे नेक्स्ट मंथ से मेरा बैच स्टार्ट है, अब मैंने सोच रखा है कि अपनी एक्स ब्राइड्स जिनकी थोड़ी प्रॉब्लमैटिक स्किन की, आई हैव कॉन्टैक्टेड देम कि आप आओ, एंड मैंने कुछ मेड्स तक से बात कर रखी है, सो माई स्टूडेंट्स आर कमिंग फ्रॉम रायपुर, भोपाल, गोवा, दूर दूर से बच्चे आ रहे हैं, तो मैं नहीं चाहता कि मैं अपना 15 दिन ना पोर्टफोलियो बनाऊँ। बहुत आर्टिस्ट मैं बताना चाहूँगा जो 7-7 डेज, 8-8 डेज का कोर्स कराते हैं, दुनिया की 7 सुंदर मॉडल्स लेकर आते हैं, 7 बेस्ट डिजाइनर्स के आउटफिट, बेसिकली वो अपना पोर्टफोलियो बिल्ड करते हैं, मैं बोलना चाहूंगा पोर्टफोलियो बिल्ड करते हैं। कौन सा सारे ले लो, आप देख लो, मैं 7-7 डेज का देखता हूँ, एक कोई डार्क लड़की नहीं होती, प्रॉब्लमैटिक स्किन नहीं होती, एक्ने प्रोन स्किन नहीं होती, तो वो बच्चे तो बड़ा खुश रहते हैं, वाओ, लेकिन वो बच्चे 7 दिन बाद जब बाहर जाते हैं क्या होता है, उनको वो स्किन ही नहीं मिलती कि सर हमसे तो हो ही नहीं रहा, मेरे को नहीं बोलते, बट आई नो दिस थिंग। तो मैंने ये सोचा कि मैं अपने कोर्स में ये चीज बिल्कुल नहीं करूंगा, डिफिकल्ट स्किन करवाऊंगा, सो दैट उनको रियलिटी में जाके ये नहीं, यार ये तो हमने कभी करा ही नहीं, राइट, ये चीज एक्चुअल क्लाइंट्स तो इंडियन मार्केट के क्लाइंट्स, हां एग्जैक्टली, एंड वो मॉडल्स एवरीवन नोस। कभी लड़कों ने कांटेक्ट किया क्योंकि हमारा मेकअप कर दो, बड़े गंदे गंदे मैसेज आते हैं, नहीं बहुत तरह के आते हैं, डू यू प्रोवाइड सर्विसेज, ये वो ये वो, हाँ आते हैं मैसेजेस आते हैं, तो मैं ब्लॉक ही करते थे बढ़िया किया। बट मैं इससे पूछ रहा हूँ कि किसी लड़के ने हमको कांटेक्ट किया कि हमारा मेकअप कर दो? हाँ, ग्रूम्स का आता है, बट आई डोंट, सिर्फ ग्रूम के लिए, देयर इज ब्राइड देन ओनली आई, बिकॉज यार वेडिंग सीजन में एक इवनिंग ही स्लॉट होता है हमारा, तो हमें अच्छे उसमें ही देना होता है, एंड ग्रूम का वी कांट चार्ज इतना बॉम, बिकॉज दे आल्सो ने इतना बहुत ज्यादा नहीं करना, हाँ, तो ब्राइड होती है तो ही ग्रूम का करने चाहता हूं, एल्स आई डोंट। अब जैसे कि हमारा जनरेशन है, जो जनरेशन जी जिसे कहते हैं, हाँ, अब हम लोग ना ट्रांजिशन कर रहे हैं टुवर्ड्स ब्यूटी एज एन आर्ट ऑफ एक्सप्रेशन, बाल इस तरह कलर करा लिया, या फिर जो गॉथ स्टाइल था बहुत पुराने वाला, ब्लैक लिपस्टिक, ब्लैक कुछ पहनते हैं, तो काइंड ऑफ ट्रांजिशन हो रहा है इस चीज के ऊपर, तो आपको क्या लगता है कि अगले 10 साल में ब्यूटी और कॉस्मेटिक्स किस टाइप में होने वाली है? यार ये जो चीजें हैं ना, ये मुझे लगता है कि इंस्टाग्राम तक ही रहेगी, कभी कोई ब्राइट ब्लैक लिपस्टिक लगा के नहीं जाएगी, चाहे आज से 20 साल बाद चले जाओ, दिस इज व्हाट आई फील। वो इंस्टाग्राम भी अब कोई लगाकर आ जाए, क्या ये ब्लैक लिपस्टिक क्यों लगा रखी है, वो फोटोज वीडियोज के लिए अच्छा है, बट इन रियलिटी दैट डजंट वर्क। बट अभी तक का क्रेजीएस्ट ट्रेंड आपको क्या लगा है मेकअप में सोशल मीडिया पे, कि लाइक कि ये क्यों हो रहा है? एडिटिंग बहुत ज्यादा एडिटिंग है, मतलब बहुत ज्यादा एडिटिंग कर रहे हैं लोग, बस बोल नहीं सकता। अच्छा मैं बताता हूँ, एक मैंने बिफोर आफ्टर देखा था, उसका बिफोर में रेड कलर का ब्लाउज था, एंड वो पेरिस पे पेरिस लगाकर शक्ल तो कर दी, वो पिंक हो गया, तो लोगों को वहां भी क्लिक नहीं करता कि आप देखो तो सही, कलर ही चेंज कर दिया, एक तो ना बिल्कुल आपने इतना चल समझ कर दिया होगा, लेकिन आप कपड़े तो देखो बिल्कुल रेड से पिंक हो गए, लाइट हो गया ना बिल्कुल, तो वो चीज आई डोंट लाइक। अच्छा मुझे एक और क्वेश्चन था कि, एंड ये एडिटिंग सॉफ्टवेयर भी अब ट्रेंड ज्यादा हो रहे हैं, आ गए ना, पहले तो नहीं थे इतने ऐप्स, एआई वगैरह भी हो गए, बस डाल दो सब बना के, ऑटोमेटिक एडिट हो जाता है, यस। अच्छा मुझे एक और क्वेश्चन था कि, बहुत जरूरी क्वेश्चन था, भूल ही गया था पूछना मैं, आपने लिखा हुआ ना कि प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट, हां काफी लोग लिखते हैं प्रो मेकअप आर्टिस्ट, व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन अ प्रो मेकअप आर्टिस्ट एंड अ मेकअप आर्टिस्ट? जब आप एक सर्टिफिकेशन करते हो कहीं से, आपको सिर्फ एक चिट्ठा मिल जाता है, मेकअप आर्टिस्ट बन गए, बट विद टाइम विद प्रैक्टिस आप प्रोफेशनल तब बनते हो, ऐसा मेरे को लगता है। अब जो मैं भी बच्चे सिखाऊंगा, मैं उनको कब जाके मत बोलना मैं प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट, आई एम प्रैक्टिसिंग मेकअप आर्टिस्ट, अभी हम प्रैक्टिसिंग, एक डॉक्टर भी बनते पहले प्रैक्टिस करते हैं, बाद में वो, मुझे ऐसा लगता है। तो प्रोफेशनल जो किसी भी सिचुएशन को हैंडल करे, कैसी भी स्किन को, मेकअप आर्टिस्ट तो 4 दिन का कोर्स करके आज बन जाते हैं, तो वो चीज मेरे को वो समझ नहीं आता, प्रैक्टिस करो। बहुत देखा है कि बहुत लोग डाल देते हैं प्रो मेकअप आर्टिस्ट, आज कोर्स किया मैं प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट, सब प्रोफेशनल मेकअप। एनी टिप्स यू वांट टू गिव टू जो अभी अपकमिंग आर्टिस्ट हैं, और कंपटीशन इतना बढ़ गया है कि आई डोंट वांट टू कोट, बट एक आर्टिस्ट ने बोला था कि दिल्ली में बोरियां भर के आर्टिस्ट निकल रहे हैं,
ठीक है तो ये एक मेरे दिमाग में, तो लाइक एनीथिंग यू वांट टू, एनी टिप्स आप देखना देना चाहोगे? मेरे को ऐसे मैसेज आते हैं, सर हमने कोर्स कर लिया, हमें काम नहीं मिल रहा. अरे भाई आप प्रैक्टिस करो ना. मैं ये नहीं कह रहा कि मॉडल्स पे एक्सपेंस करो, आउटफिट्स लो, आप अपने फ्रेंड्स कजन से कॉन्टेक्ट करो, सब पे आउटफिट्स होते हैं, उन पे प्रैक्टिस कर करके डालो. अब जैसे मैं क्या करता था स्टार्टिंग में, मैंने एक मेकअप किया सटल सी आईज की, लाइट स्लिप्स की, उसको एक ड्रेस पहना दी, मॉडल नहीं फ्रेंड या कजन. देन मैंने आईज चेंज कर दी, ड्रेस चेंज कर दी, हेयर चेंज कर दिया, दो लोग हो गए, फिर मैंने लिप्स चेंज कर दिया, उसको लहंगा पहना दिया. मैंने एक ही मेकअप में, मैं मतलब एक मेकअप के मैं तीन पोस्ट करता था, एक कोलाज, एक बिफोर आफ्टर एंड एक आफ्टर वीडियो. तो एक मेकअप से मैंने क्या किया, तीन चेंज कर दिए, मेरे पे नौ पोस्ट हो गए. अब वो नौ पोस्ट कोई देखेगा, कहीं तो कॉन्टेक्ट करेगा, फिर आप उसका मेकअप करोगे, फिर उसके पोस्ट बनाओ, तो ऐसे कर करके बढ़ो. लोग कहते हैं ब्राइड्स नहीं आ रही. अरे भाई कहाँ से आ जाएगी, ऐसे नहीं आती, आपको करना पड़ेगा. बजट नहीं है सर, मॉडल्स कहाँ से रहे? किसने बोला मॉडल्स? आस पड़ोस में बहुत लड़कियां होती हैं, दे डाइक यार कोई ट्रांसफॉर्म करे. बट वही है कि लोगों को ना वो पेशेंस नहीं होता, कोर्स कर लिया काम नहीं मिल रहा, ये चीज. बट आपको ऐसा लगता है कि इतने आर्टिस्ट हैं जिनका काम बहुत अच्छा है इंडस्ट्री में, बट सिर्फ उनके फॉलोअर्स कम है और उस वजह से उनको रिकॉग्निशन नहीं मिल रहा? ये भी मिथ है. मैं एक आर्टिस्ट का नाम लेना चाहूंगा, जब मैंने स्टार्ट किया था शी हैड ओनली 5000 फॉलोअर्स, मैं नाम भी ले लूंगा, वो कोई नहीं, एंड वो दिन की चार चार ब्राइड करती थी. तो तब मुझे रियलाइज हुआ कि फॉलोअर्स मैटर नहीं करते. अब 1,00,000 फॉलोअर लेके बैठे हो और आप खाली बैठे हो, तो काम मैटर करता है, रीच. अब उसने एक ब्राइड करी होगी तो चार लोगों ने देखा होगा, फिर चार को पसंद आया, उन्होंने करा, तो इस तरह से वो आगे बढ़ते हैं. तो फॉलोअर्स अगर सोचते ना फॉलोअर नहीं है, नहीं, क्योंकि मुझे आज बताते 5000 फॉलोअर थे, कॉन्ग्रेचुलेटेड हर, एंड चार चार ब्राइड करती थी वो दिन की, आज तो वो 10-10 कर रही है. आई नो, तो फॉलोअर नहीं इतने मैटर, काम मैटर करता है. बट फिर भी काफी इन्फ्लुएंस हो जाता है सोशल मीडिया. हाँ, होते हैं होते हैं. आजकल ये भी है कि इस आर्टिस्ट से तैयार होंगे ना हम वायरल हो जाएंगे, बिकॉज़ इसके फॉलोअर्स ज्यादा हैं. कुछ कुछ आर्टिस्ट ब्रांड्स बन गए, ब्रांड्स बन गए हैं कि हम तो इस पर ही जाएंगे, चाहे भूत बना दे वो, हम तो इस पर ही जाएंगे. वायरल होने के लिए भी बहुत ब्राइट्स ये चीज करती है. ब्रेंडन ने बहुत अच्छी बात बोली थी कि ऑल मेकअप आर्टिस्ट आर नॉट इन्फ्लुएंसर्स, बट नहीं, क्या बोला था आपने? ऑल influencers are not makeup artists, but all makeup artists are in a way influencers. Yes. चाहे nowadays वो on camera हो, चाहे वो off camera हो, क्योंकि आप अपने bride से बात कर रहे हो, तो भी आप एक तरह से उनको influence कर रहे हैं. पहले के time पे सिर्फ influencers होते थे, वो food bloggers, makeup bloggers. अब सारे makeup, मैं भी हूँ, सब करते हैं. beginner makeup artist जो start कर रहा है, उसके लिए Instagram जरूरी है कि नहीं है? बहुत जरूरी है आज की डेट में, तो बहुत जरूरी है. आप घर बैठे आपको काम नहीं मिलेगा जब तक आप लोग को दिखाओगे नहीं काम. तो आपकी मदर अभी भी काम कर रही हैं? हाँ, शीज मतलब वो इतना नहीं करती, उनका स्टाफ उन्होंने रखा हुआ है, शीज दी ओनर. मेकअप अब आप? मेकअप मम्मी करती हैं. अच्छा, मेकअप मम्मी करती हैं, बाकी जो नॉर्मल. तो आपके क्लाइंट्स अलग हैं, मम्मी के क्लाइंट्स अलग हैं, या मेरे तो इंस्टाग्राम के थ्रू आते हैं. हाँ. बाकी मम्मी के भी जो आते हैं, मम्मी कहती है तू ही कर दे. चार्ज वो अपना लेती है जो भी, ऑब्वियसली. बट मेरे को एक और होता है ना कि यार मैं इसको भी पेज पर डालूंगा. मेरे को आज भी होता है कि मैं जो कर रहा हूँ मैं पेज पर डालूं, किसी को क्या पता मैंने इसे क्या चार्ज करा है. मॉम की क्लाइंट है, मम्मी की तबीयत खराब है, मैंने कर दिया. अब जैसे कल मेरी ब्राइड थी, तो मम्मी की भी ब्राइड थी, तो वो अपने घर पे कर रही थी. तो अब मम्मी आपसे टिप्स पूछती है? मम्मी को तो मैंने प्रो बना दिया, बिल्कुल प्रो बना दिया, बिकॉज न्यू नॉलेज सारी मिल गई. तो जब क्लासेस भी मैं बच्चों को देता हूँ, तो वहाँ बैठती है, उन्हें आज भी होता है मैं सीख लूँ कुछ वो चीज. मतलब वो चीज मेरे अंदर भी आज भी है, मैं नए नए आर्टिस्ट से कुछ ना कुछ सीखता हूँ. ठीक है, लेट्स डू द नेक्स्ट सेगमेंट, व्हिच इज वुड यू रादर. वन वर्ड आंसर देना है. ठीक है, कुछ फनी कुछ टेक्निकल स्टेप में रखे हैं हम लोगों ने. ठीक, लेट्स स्टार्ट. फाइव क्वेश्चंस ही आस्क, वन क्वेश्चन. थोड़ा एक दो ऊपर भी जा सकता है, हमें पता नहीं चलता, स्पीड में करते रहेंगे हम लोग. ठीक है, साउथ इंडियन फूड और नॉर्थ इंडियन फूड? नॉर्थ इंडियन. लिक्विड ब्लशर और पाउडर ब्लशर? लिक्विड ब्लशर. मेडिटेशन और वर्कआउट? वर्कआउट. क्रायलॉन डर्मा या क्रायलॉन सुप्रा? डर्मा. City or a small town? City. Best foundation for dry skin? NARS. Radiant. Beach or mountains? Beach. Airbrush makeup or manual makeup? Manual. Mocktails or cocktails? Mocktails. Moisturizer or primer? Moisturizer. Samosa or momo? Momo. Natural light makeup or ring light makeup? Ring light makeup. Because photos mein usi mein dikhta hai. अब रात को तो नेचुरल लाइट कहीं होती नहीं है, बिकॉज़ रात की ब्राइट्स करते हैं, तो रिंग लाइट से ही हमें खानी पड़ती है फोटोज. दिवाली से एयर पोल्यूट करोगे या फिर होली से पानी? होली से पानी. होली या ना होली. प्रेरणा या अर्जुन? प्रेरणा. अच्छा, मेरे का ये कौन है? बोथ. नहीं, एक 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 यहां पे नाम ले सकते हो आप.
अर्जुन का नहीं लेना. बाय अर्जुन. तो दिस वाज मेकअप शैकअप. दिस वाज शुभम. It was amazing talking to you, Shubham. Like such honest, genuine answers. Like very fun conversations. Thank you. To wrap up karte hum aaj ka ye. So we are here at the Forest House Cafe, Sector 17, Dwarka. Thank you so much for hosting us. And Shubham will quickly give us a review of how he liked the conversation. It was amazing. In starting, I was very much nervous. Kya hoga, kaise hoga? But these guys made me so much comfortable. कि अब मैं बिल्कुल नर्वस हूं एंड आई एम सुपर एक्साइटेड जब ये आएगा रिलीज होगा. सो गाइस स्टे ट्यून्ड. सो गाइस लाइक फॉलो शेयर सब्सक्राइब म्यू कॉस्मेटिक्स एंड मेकअप शॉप एंड podcast.me एंड अर्जुन ओवर हियर. यस एंड ऑलरेडी 1 लाख फॉलोअर्स उसको नहीं चाहिए. ओके सारी मेकओवर. ऑलराइट गाइस थैंक यू.